बंदर लाल झंडा दिखाता है और गैंडा लकड़ी को फाड़ देता है और फिर आदमी उस लकड़ी में जानवर के दांत से छेद करवाता है। आदमी ने अजगर को गाड़ी का पहिया बना दिया है और इसका हॉर्न। जय हिंद दोस्तों। सभी जानवर मिलके नाव बना रहे हैं क्योंकि यहाँ बहुत बारिश होने वाला है। अच्छा। बंदर लटक लटक के पेड़ काट रहे हैं। आदमी ने किल लगाया तो चिड़िया उसे ठोक के अंदर कर देते हैं। दीमक का स्पीड तूफान से भी तेज हो गया है। जंगली चूहे पेड़ गिराता है और चिड़िया उस पे किल लगाता है। ठीक है, समझ गया। और साला मधुमक्खी उसे आराम से खींच के ले जाता है। औरतें फल उठा के फेंकती हैं और हेजहॉग अपने कांटे में फंसा के नाव में रखती हैं। इधर ये मैडम कपड़े धोने में व्यस्त हैं। मैंने कुछ नहीं किया। सूरज ने देखा बादल आ रहा है।